राम राम साथियों देखिए, कुदरत को हमारी कितनी चिंता होती है। उसका एक उदाहरण आपको देता हूँ। ये देखिए अभी पुराने फल लगे हुए हैं और कुदरत ने नए फूल भी उसमें लगा दिए हुए हैं। अभी पुराने वाले गए नहीं और नए जो है उनका इंतज़ाम कर दिया हुआ है। तो तभी तो बोलते हैं कि जो कोई भी आता है वो अपना भाग्य पहले से लेके आता है। कुदरत को हमसे ज़्यादा चिंता होती है। जो भी उसने यहाँ पर धरती पे पैदा किए हुए हैं उनका खान पीन रहने से लेके सब इंतज़ाम करके देती है। राम राम।